अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू लाइव विद सैयदा फातिमा। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन चिली फ्राई न्यू स्टाइल से। उसके लिए चाहिए 1 kg बोनलेस चिकन, हाफ कप करी लीव्स, 2 एग, 9 से 10 हरी मिर्चें, टोमेटो केचप 1 कप, सोया सॉस 2 टेबलस्पून, चिली सॉस 2 टेबलस्पून, ऑयल, 1 कप कॉर्नफ्लोर, 1 कप गार्लिक चॉप्ड, 1 कप जिंजर गार्लिक पेस्ट, 1 कप मैदा, 3 टेबलस्पून रेड चिली पाउडर, सॉल्ट, 1 टीस्पून टर्मरिक, 1 टीस्पून फूड कलर। चिकन में लाल मिर्च, हल्दी, नमक और अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर 2 घंटे मैरिनेट करने के लिए रख दें। दो घंटे मैरिनेट करने के बाद आप इसमें कॉर्नफ्लोर, मैदा और अंडे शामिल करके अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लें और इसको 20 मिनट के लिए मैरिनेशन के लिए छोड़ दें। ऑयल गर्म हो जाने के बाद आप चिकन को फ्राई कर लें। चिकन फ्राई हो जाने के बाद आप उसको सेपरेट बाउल में निकाल लें। पैन में 4 टेबलस्पून ऑयल डालने के बाद आप ग्रीन चिलीज उसमें फ्राई कर लें। ग्रीन चिलीज फ्राई हो जाने के बाद आप इसमें कड़ी पत्ता ऐड कर लें। अब आप इसमें गार्लिक चॉप डाल के फ्राई कर लें।
अब इसमें आप सोया सॉस, केचप, चिली सॉस ऐड कर लें। अब इसमें आप चिकन डाल लें और 10 मिनट तक फ्राई कर लें। 10 मिनट के बाद आप इसमें फूड कलर डालकर डिश आउट कर लें। चिकन चिली फ्राई बन के रेडी हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।